कि जैसे ओम की ध्वनि भक्ति मार्ग वाले के करके कुंडलिनी जागृत करते हैं ना। हाँ जी कुंडलिनी जागृत में नीचे मूलाधार चक्र से जी सारा चक्र जागृत हो जाते, फिर 8वां आज्ञा चक्र आता है। जी जी तो 8वां आज्ञा चक्र माना आत्मा चक्र। जब आत्मा की पावर आ जाएगी तो आत्मा में पावर आते ही तुम्हारा यहाँ सहस्त्रागार का जो सेल है, हाँ जी बहुत अरबों खरबों सेल है सहस्त्रागार के, ठीक है उसके अंदर सारी मेमोरी पड़ी है, ठीक है वो भी मेमोरी चार्ज हो जाएगी। आत्मा के अंदर से कनेक्टेड है वो मेमोरी। ठीक है। मेमोरी आज की थूल जगत में मेमोरी कहाँ पड़ी है? आकाश तत्व की, आकाश तत्व में। ऐसी तरह तुम्हारी परम लाइट जागरूक हो जाएगी। हाँ तो आत्मा में जो रिकॉर्डिंग पड़ा है वो पूरा इमर्ज हो जाएगा।